बिस्मिल्लाम के महजद नाजर अल्लैक् र्लि वर्कूका तमाम दोस्त ठीक होंगे अल्लाह खुश रखे खैर वाफी से रहें दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम आप दोस्तों को बताएंगे कि हजरत यूनसम किस तरह मछली के पेट के अंदर गए और अल्लाह तैसे आप को चालीस दिन तक मछली के पेट के अंदर जिंदा रखा दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले हजरत आल को अल्लाह ताला ने मोसर के करीब नैनवा के मकीनों के लिए नबी बना कर भेजा आप सलाम ने इन्हें का पैगाम सुनाया कि अल्लाह ताला की इबादत करो और इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ आप सलाम की कौम बड़ी सरकश थी आप तैतीस साल तक इन्हें तबलीग करते रहे आप आलाम का जिक्र अल्लाह तक कुरान मजीद में छः मकाम फरमाया और एक पूरी सूरत यूनस आप आलाम के नाम से नाजल फरमाई हजरत यूनस आलाम अपनी कौम को तैतीस साल तक तब्लीग करते रहे तेतीस साल की तब्लीग के बावजूद भी इन्होंने अल्लाह वहदानियत को तस्लीम करने से इनकार कर दिया आप आले सलाम ने दिल बर्दाश्त होकर इनको अल्लाह तरफ ऐसी सख्त आजाब की खबर सुनाई जिस पर कौम के सरकश लोगों ने आप आल की बातों का मजाक उड़ाया और आप आलाम की बातों का मजाक उड़ाते हुए कहने लगे कि अगर तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से अजाब आने वाला है तो हमें इसका वक़्त बताओ हजरत यूनस अलैहिस्सलाम ने कहा कि तीन दिन के अंदर अंदर तुम पर अजाब इलाही आ जाएगा हजरत अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अजाब का वक्त बताने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से हिजरत का हुक्म मिलने से पहले ही अपनी बस्ती से निकल गए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस बात पर नाराजगी का इजहार फरमाया जब हजरत यूनस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अजाब इलाही की खबर सुना कर वहाँ ऐसी चल पड़े तो आप आलाम के जाने के तीसरे दिन चारों तरफ से अजाब इलाही के आसार नजर आने लगे आप के लोग हजरत यूनस आलाम को तलाश करने लगे ताकि इनसे दरख्वास्त करें कि वो अल्लाह तजाब को टालने के लिए दुआ मांगे लेकिन हजरत यूनस आलाम इन्हें ना मिले कौम को यकीन आ गया की अब अल्लाह का आजाब जरूर नाजल होगा चुनाचा इन्होंने फौरन अपने नबी के साथ बस सलूकी की नदामत का इजहार किया फटे पुराने कपड़े पहन लिए जानवरों के बच्चों को उनकी माओ ऐ ऐसी अलग कर दिया मरद औरतें और बच्चे रो रो कर आडिजी और इनकसारी करके अल्लाह तजाब डालने की दुआएं मांगने लगे जानवर अपने बच्चों समेत आवाजे निकालने लगे और बड़ा रकत आमेज मनाजर पैदा हो गया अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत जोश में आई और इसने कौम यूनस पर आने वाले आजाब को टाल दिया हजरत अलैहि सलाम अपनी कौम से दिल बर्दाश्त होकर बस्ती से निकल गए तो दरिया में सफर करने के लिए मुसाफरों से भरी एक कश्ती में सवार हो गए जब कश्ती दरिया के दरमियान पहुंची तो डगमगाने लगी और करीब था कि वह डूब जाए कश्ती चलाने वाले ने कहा कि कोई मुसाफर ऐसा है जो अपने मालिक से भाग कर आया है जब तक वो कश्ती से नहीं निकलेगा कश्ती किनारे पर नहीं पहुंच सकती कश्ती में सवार अफराद में से कोई भी अपने आप को मालक से भागने वाला तसवर नहीं कर रहा था आखिरकार ने आपस में, में कि कुरांदाजी कर लेते हैं कुर्रा निकलेगा मुसाफिर अपने मंजिल तक पहुँच सके चुनाचा कुर्रंदाजी की गई तो हजरत यूनस आलाम का नाम निकला आप सलाम को देख कर लोग कहने लगे की इतना खूबसूरत हसीनों जमील और पकीजा और मासूम सूरत वाला अपने मालक से भागा हुआ नहीं हो सकता लिहाजा दोबारा कुरा अंदाजी की जाए दूसरी बार कुर्रा अंदाजी की गई तो फिर भी हजरत यूनस आल सलाम का ही नाम निकला लोगों ने तीसरी बार कुर्रा अंदाजी करने को कहा जब तीसरी बार कुर्रा अंदाजी की गई तो फिर भी हजरत यूनस आलाम का ही नाम निकला आप आलाम फौरन समझ गए कि मैं अपने मालक से भागा हुआ गुलाम हूँ क्योंकि मैं अल्लाह ताला की इजाजत के बगैर अपनी बस्ती से निकल आया हूँ लिहाजा आप ने खुद ही दरिया में छलांग लगा दी जैसे ही आप ने में लगाई, तो ने की एक बड़ी मछली को हुक्म दिया की अपना मुँह खोल कर इन्हें इस तरह की इनके गोशत और हड्डियों को जरा भी नुकसान न पहुंचे इस मछली ने मुँह खोल कर अल्लाह तकम की तामील करते हुए हजरत यूनस आलाम को जिंदा सलामत निकल लिया और दरिया की गहराइयों में चली गई जब हजरत आलाम मछली के पेट में पहुंचे और वहाँ अपने आप को जिंदा महसूस किया तो अपनी गलती का एतराफ़ करते हुए अल्लाह ताला के हजूर गिरने लगे और अल्लाह व जल की खूब तस्बीहात बयान करने लगे जब आप आले सलाम ने अल्लाह ताला की तस्बीहात के साथ दुआए कलामात किए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप आले सलाम की दुआ को फौरन कबूल फरमा लिया हजरत आले सलाम मछली के पेट के अंदर चालीस दिन तक जिंदा रहे अल्लाह ताला ने आप आले सलाम की दुआ को कबूल फरमा कर आपको गम से नजात अता फरमाई अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चालीस दिन के बाद मछली को हुक्म दिया कि दरिया के किनारे जाकर इन्हें अपने पेट से बाहर उगल दो मछली ने अल्लाह ताला के हुक्म की तामील करते हुए आप आले सलाम को बाहर उगल दिया अल्लाह ने आप आले सलाम पर कद्दू की बेल उगा दी आप आले सलाम मछली के पेट में रहने की वजह से बहुत कमजोर हो गए थे और आप आले सलाम का जिस्म नरम पड़ गया था इस हालत में आप आले सलाम पर एक मक्खी भी बैठ जाती तो आप सलाम इसकी ताब ना ला सकते कद्दू की बेल के पत्ते चौड़े होने की वजह से साया घना होता है और इसके करीब मक्खी नहीं आती इसके साथ साथ आप आले सलाम के लिए एक दूध देने वाली हरनी को पाबंद कर दिया वो सुबह व शाम आती और आप आले सलाम को दूध पिलाती यहाँ तक के आप आले सलाम बिल्कुल तंदुरुस्त हो गए और जब आप आले सलाम वापस अपनी कौम के पास आए तो देखा कि वो तमाम लोग मुसलमान हो चुके थे हजरत यूनस आले सलाम ने मछली के पेट के अंदर दुआ की वो ये है ला इला इन्नी मिन आपके सवा कोई नहीं आप वाली वाली ने अर्शाद जो शख्स किसी भी मामले में अल्लाह अल्फाज के साथ दुआ मांगता है तो अल्लाह इज़्ज़त इसकी दुआ जरूर कबूल फरमाते हैं दोस्तों जब भी आप पर कोई परेशानी मुसीबत आए तो इस दुआ को जरूर पढ़िए अल्लाह त है की अल्लाह हमें हर मुसीबत परेशानी और गम से महफूज़ फरमाए दोस्तों मदीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज़